चड़ाल मुझे मेरे दोस्तों से मिलने भी नहीं देती है। ये रहा मच्छर। अरे यार यहाँ पे कितने सारे मच्छर हैं। अरे ये पानी कहाँ से आया? अच्छा तो तू पार्टी के लिए यहाँ रोने लग रहा है। मैं तुझे पार्टी के लिए जाने दूंगी अगर तू इन मच्छरों को भगा देगा तो। क्या बोला तूने? तू मुझे 1 मिनट दे चंपा, बस देख फिर मेरा तमाशा। आज पार्टी करने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। ठीक है तुम जा सकते हो। हाय चंपा।